everyone. In this video, we are discussing Gribbs normal form, and it is also called as GNF, which is another normal form of context-free grammar, like CNF, which is Chomsky normal form. Like Chomsky normal form is having two normalized patterns for context-free grammar, that either we can have two capital letters or two non-terminal variables on writing side of any production rule, or can have a single terminal variable on writing side. Similarly, in GNF, we can have two types of production rules which are allowed, and this will give you a normalized context-free grammar. Now, what are these two production rules? That there is a non-terminal variable, it leads to a terminal variable, and there can be a sequence of non-terminal variables. Likewise, there is a non-terminal variable and there is a single terminal variable for a grammar. So, we can have only two forms of context-free grammar. So, we need to put an algorithm, we need to convert any CFG into GNF. So, हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें सारे grammar और production rules को इन दो format में convert करना पड़ेगा. So, there are only two formats which are allowed. Now, let's see the algorithm, how you will convert any context-free grammar into GNF. So, first step says that eliminate null productions, unit production and useless symbol. अगर आपके grammar में कहीं पे भी null production है या आपका unit production useless symbol दिया है, तो आपको remove करना है. In short, आपकी grammar simplified होनी चाहिए. After that, every production should be in the form of A tends to A alpha. हमारा हर production rule इस form में होना चाहिए कि पहला variable हमारा right hand side का terminal हो और दूसरा variable string of non-terminal. तो in case अगर हमें कोई भी ऐसा expression दिया हुआ है which is Bx and B tends to A x, तो हम इसको यहाँ पे replace कर सकते हैं. So after replacement we will able to get A tends to A x x. तो मुझे यहाँ पे एक proper GNF form already मिल जाएगा अगर कुछ ऐसा है तो, right? अगर हमारा कोई भी production rule इस चीज को follow नहीं कर रहा, तो हम third step पे जाते हैं. और third step पे जाके ऐसा नहीं है कि कोई भी नहीं कर रहा, अगर इनके कुछ rules आपके इस form में आ चुके हैं, कुछ production grammar के इस rule form में आ गए हैं, तो आप फिर भी इस third step को follow करते हो. Now what third step says that you have to rename all the variables by A1, A2, A3 and up to AN. आपको हर variable को उसके नए नाम से call करना है. Starting variable को हम हमेशा A1 से रखेंगे. उसके बाद जितने भी variables दिए हुए हैं, उनको हम A2 से AN तक mention नाम उनको हम दे सकते हैं. तो आपके नाम देने के लिए आप अल्फाबेटिकली ऑर्डर फॉलो कर सकते हो, दैट ए बी सी डी के लिए A2 A3 A4 लाइक दिस हम वो चीज फॉलो कर पाएंगे. अब सपोज करते हैं एक प्रोडक्शन रूल हमें दिया है S tends to A X S Y, तो इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, कैसे रीनेमिंग करेंगे. S को हमने लिया A1, X को लिया A2, Y को लिया A3. उसके बाद इन सारी वैल्यूज को S, X, Y की जगह हमने A1, A2, A3 से एक्सप्रेस कर दिया है. So now the complete production rule is in the form of A1, A2 and A3. Next आते हैं fourth rule. अब fourth rule में rename करने के बाद आपको condition check करनी है. वो condition क्या है कि I की value हमेशा J से छोटे होनी चाहिए. That I should be less than equal to J. ठीक है? But अगर ऐसा नहीं होता है, you have a opposite condition that I is greater than J, कि ये I की value आपकी high है, that is greater, and J is low value, then what you have to do is, तब हम क्या करेंगे, कि हम J की value को substitute करेंगे. So, we just must generate the production by substituting for AJ. तो हम उन rules में value को substitute कर सकते हैं. But अगर ये less than है, तो आपको substitute करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. After substitution, if you will find that there are some productions which are in this form. It is AK tends to AK alpha. मतलब ये variable अपने आप में ही defined है, अपनी ही value के साथ substitute हो रहा है. इसको बोलते हैं recursion. अगर ये left side से है, क्योंकि अगर इसका derivation tree बनाओ, तो derivation tree left side पे ही extend होता चला जाएगा. इसीलिए इसको हम बोलते हैं left recursion. इस left recursion को आपको remove करना है in Gribbs normal form. इसको remove करने के लिए, let's suppose A tends to A alpha or beta. This is left recursion production rule is given.
ये हमें एक ऐसा प्रोडक्शन रूल दिया है। अब इस प्रोडक्शन रूल को आप दो पार्ट्स में स्प्लिट कर देंगे, दो पार्ट में आप इसे डिवाइड करते हैं। लेट्स सपोज मेरे पास जो प्रोडक्शन रूल था, उस प्रोडक्शन रूल में ये लेफ्ट रिकर्सिव पार्ट है, तो एक ही रिकर्सिव डेफिनेशन में एक्सप्रेस किया हुआ है, बाकी का जितना भी एक्सप्रेशन दिया होगा उसको हम अल्फा बोल रहे हैं। एंड दिस अल्फा इट कैन हैव अ सीक्वेंस ऑफ अल्फाबेट्स, देयर इज नॉट अ सिंगल अल्फाबेट, अल्फा को मैं सिंगल अल्फाबेट नहीं बोल सकते, हो सकता है वहां पे हमारे पास एक से ज्यादा अल्फाबेट हो, तो पूरे के पूरे सीक्वेंस को ही हम अल्फा डिनोट करेंगे। उसके अलावा अगर कोई और हमें प्रोडक्शन रूल दिया है अपार्ट फ्रॉम दिस लेफ्ट रिकर्सिव, तो उसको हम बोलते हैं बीटा, उसको हम बीटा से डिनोट करते हैं। अब हम क्या करते हैं कि इस अल्फा, इस ए टेंड्स टू ए अल्फा और बीटा में हम बीटा को इस ए के साथ रखते हैं और अल्फा को कहीं और असाइन कर देंगे। सो लेट्स से हमने ए के साथ बीटा रखा और हमने एक वेरिएबल लिया एक्स और एक्स के साथ हमने रख दिया अल्फा, ठीक है। अब मेरे पास ये दिया हुआ है ए टेंड्स टू ए अल्फा। अब लेट्स सपोज यहाँ पे अल्फा के साथ अगर मैं ये रिप्लेस करूं ए की वैल्यू, तो ये क्या हुआ बीटा अल्फा, और देयर कैन बी बीटा अल्फा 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 लाइक दिस, क्योंकि अगर आप इसको बार बार ए अल्फा ए अल्फा ए अल्फा करोगे सो दिस इज बी बीटा अल्फा। तो मेरे पास यहाँ पे बीटा के साथ क्या होना चाहिए, एक्स अल्फा होना चाहिए, तो वो अल्फा मुझे कहाँ से मिलेगा, फ्रॉम दिस एक्स वैल्यू पर। तो हमने इसको एक्स के साथ यहाँ डिनोट कर दिया। और वी कैन हैव सिंगल बीटा, तो हम सिंगल बीटा भी ऑलरेडी जनरेट कर सकते हैं। नाउ नेक्स्ट आता है, हमने एक्स के साथ अल्फा डिनोट किया। जब हम एक्स के साथ अल्फा डिनोट कर रहे हैं तो अल्फा, अब ये देखते हैं ए टेंड्स टू ए अल्फा, ए अल्फा अल्फा, ए अल्फा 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 लाइक दिस, देयर कैन बी अ सीक्वेंस ऑफ अल्फाज। अब वो सीक्वेंस ऑफ अल्फाज आप कैसे जनरेट करोगे, फ्रॉम दिस। तो हमने अल्फा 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 को बार बार जनरेट करने के लिए हमने उसके साथ एक्स लगा दिया बटन राइट हैंड साइड। ये क्या है, राइट हैंड साइड पे लगा हुआ है, दैट साइड दिस इज कॉल्ड एज राइट रिकर्जन। सो जीएनएफ में राइट रिकर्जन इट इज अलाउड बट लेफ्ट रिकर्जन इज नॉट अलाउड, दैट्स व्हाई वी नीड टू एलिमिनेट इट, एंड वी कैन एलिमिनेट इट बाय स्प्लिटिंग द टू, बाय स्प्लिटिंग द गिवन लेफ्ट रिकर्सिव प्रोडक्शन रूल इनटू टू डिफरेंट रूल्स। तो हम उन्हें दो पार्ट्स में डिवाइड कर पाएंगे, तो एक आपका बीटा एक अल्फा, लाइक दिस वी कैन डिवाइड इट इनटू टू पार्ट्स। तो ये था आपका सिंपल प्रोसेस दैट हाउ वी कैन कन्वर्ट एनी कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर इनटू जीएनएफ। इसे अगली वीडियो में देखते हैं एक एग्जांपल लेके कि हम उस एग्जांपल में सारे स्टेप्स को कैसे अप्लाई करेंगे। थैंक यू।